نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دواء الشافي، إمام ابن قيم الجوزية کی کتاب اور اس کی فصل 53 ترپن آج ہم پڑھنے جا رہے ہیں، اور اس فصل میں بھی وہ انتہائی اہم گناہوں کے اثرات جو انسان کے جسم پر ہوتے ہیں اور انسان کی زندگی پر ہوتے ہیں، اس کی زندگی گزارنے کے طریقے کو جو تبدیل کر دیتے ہیں، اس کے حوالے سے بات کر رہے ہیں. دنیاوی نقد اور ادھار میں تقدیم و تاخیر، یعنی جو دنیا کا تصور اکثر ہم نقد کے اس سے لیتے ہیں کہ دنیا میں جو کچھ ہے فوراً ہے نا، اور ادھار یعنی آخرت کے حوالے سے جو بھی چیز ہے وہ انسان یہ سمجھتا ہے کہ تھوڑے دیر سے اس کے سامنے آئے گی، فوراً سے سامنے نہیں آئے گی. معاصی کی ایک سزا یہ بھی ہے کہ گناہگار انسان اپنی جان کو فراموش کر دیتا ہے، اور انسان جب اپنی جان کو بھول جاتا ہے تو اپنی جان چھوڑ دیتا ہے اور اپنے آپ کو ہلاک کر ڈالتا ہے. اب اگر یہ کہا جائے کہ ایک آدمی خود اپنی جان کو کس طرح اور کیوں کر بھلا دیتا ہے، یعنی ایک آدمی خود اپنے آپ ہی کو بھلا دے، تو اسے یاد کیا رہے گا؟ اپنے آپ کو بھلا دینے سے یا اپنی جان کو فراموش کر دینے کا کیا مطلب ہے؟ ہاں، انسان بہت بری طرح اپنی جان کو بھلا بیٹھتا ہے. اب یہ اس کو ایکسپلین کر رہے ہیں سورہ حشر کی اس آیت سے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، اور ان لوگوں جیسے نہ ہو جاؤ جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے ان کی ایسی مت ماری کہ وہ اپنے آپ کو بھی بھول گئے، یہی لوگ نافرمان ہیں. یعنی جب انسان اللہ کو بھول جاتا ہے تو اپنے آپ کو بھی بھول جاتا ہے. فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، یعنی اپنے ہونے کا مقصد، وہ زندگی اس کی کیوں ہے، اسے زندگی کی نعمت کیوں عطا کی گئی ہے، وہ اس دنیا میں کیوں آیا ہے، کیا مقصد ہے اس کی ایگزسٹنس کے پیچھے، اسے دنیا میں بھیجے جانے کے پیچھے کیا مقصد ہے، یہ سب چیزوں سے بھول جاتی ہیں. اور ان اہم چیزوں کو بھلا کر وہ غیر ضروری چیزوں میں اپنے آپ کو مشغول کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے یعنی نہ اس کا دنیا کا فائدہ ہوتا ہے اور نہ آخرت کا. پھر اسی طرح سورت التوبہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، نسوا اللہ فنسیہم، جنہوں نے اللہ کو بھلا دیا تو اللہ نے بھی ان کو بھلا دیا. یعنی جو لوگ اللہ کو فراموش کر دیتے ہیں انہیں اللہ دو سزائیں دیتا ہے. ایک تو یہ کہ حق سبحانہ وتعالی ان کو بھلا دیتا ہے، یعنی اللہ ان کو یاد نہیں کرتا. جو اللہ کو بھول جاتے ہیں ان کے لیے سب سے بڑی سزا جو ان کو اللہ کی طرف سے دی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ ان کو بھول جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ ان کو یاد نہیں رکھتے. اور آپ سوچیے کہ اس سے بڑی کیا سزا ہے انسان کے لیے کہ اس کا رب اسے بھول جائے. اللہ کے بغیر ہماری زندگی ممکن ہی نہیں ہے، ہماری زندگی میں خیر ممکن نہیں ہے، اللہ کے بغیر برکات ممکن نہیں ہے، اللہ کی رحمت کے بغیر. تو جب انسان اللہ کو بھول جاتا ہے تو بدلے میں اللہ بھی انہیں بھلا دیتا ہے، یہ سب سے بڑی سزا ہے. دوسری یہ کہ خود ان کو ان کی جانوں سے بے خبر کر دیتا ہے. یعنی کیا چیز انسان کے لیے فائدہ مند ہے، کس چیز میں اس کا بھلا ہے، کس چیز میں اس کی بھلائی ہے، اس سے انسان بے خبر ہو جاتا ہے. اور پروردگار عالم بندوں کو بھلا دیتا ہے، یعنی پروردگار عالم ان کو چھوڑ دیتا ہے، اپنے سے ان کو دور کر دیتا ہے، ان سے کوئی سروکار نہیں رکھتا اور انہیں ہلاک کر دیتا ہے. جب اللہ کی جانب سے کسی کے ساتھ ایسا معاملہ کیا جائے تو اس کی ہلاکت و تباہی اتنی ہی قریب ہوتی ہے جتنی کہ منہ سے ہاتھ قریب ہے. سبحان اللہ، کتنی اہم اگزامپل دی انہوں نے، یعنی اتنا جلدی اس کی ہلاکت اور تباہی آتی ہے جتنے انسان کے منہ سے اس کا ہاتھ قریب ہوتا ہے. اور ان کو اپنی جانوں سے بے خبر کر دینے کا مطلب یہ ہے کہ یہ لوگ اپنے حصے سے اپنی فلاح و سعادت، اصلاح دنیا و عقبہ اور تکمیل دارین کے ذرائع کو فراموش کر جاتے ہیں. ان سے مقدس چیزوں کو اس طرح بھلا دیتے ہیں کہ کبھی ان چیزوں کو یاد تک نہیں کرتے. یعنی ان مقدس چیزوں کو، جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ جن چیزوں میں انسان کی بھلائی ہے، اس کی دنیا آخرت کی سعادت ہے، فلاح ہے، یہ اللہ کو بھلا دینے کا عذاب ہوتا ہے کہ انسان ان تمام چیزوں سے جو ہے وہ غافل ہو جاتا ہے اور ان چیزوں میں انوالو ہو جاتا ہے جس کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے اس کو، اور نہ کبھی یاد آوری کا ان کو خیال آتا ہے اور نہ ان امور کی تحصیل و تکمیل کے لیے کبھی ان کو ہمت ہوتی ہے، نہ کبھی اس طرف توجہ ہوتی ہے. یعنی آپ دیکھیے کہ یہ ایک کرائیٹیریا ہے اپنے آپ کو جج کرنے کا. یعنی میں اور آپ اپنے آپ کو ہم کیسے انڈرسٹینڈ کر سکتے ہیں کہ ہم اس کیٹیگری میں آتے ہیں یا نہیں، کہ نیکی کے کام کرنا اور نیکی کی طرف انوالومنٹ کتنی ہے، نیکی کرنا کتنا آسان ہے
या नेकी की तरफ जाना हमारे लिए कितना ज्यादा इम्पोर्टेंट है, ये है क्राइटेरिया। अगर तो अहम है, अगर तो हमारी तवज्जो इन्हीं कामों की तरफ लगी रहती है जो अल्लाह की तरफ लेके जाने वाले हैं, तो इंशाल्लाह इसका मतलब ये है कि अल्लाह ने भी हमें भुलाया नहीं है। लेकिन उसके मुकाबले में अगर हम सिर्फ दुनिया के कामों में इन्वॉल्व हैं, दुनिया की फिक्र हमें हमें हर वक्त लगी रहती है, दुनिया की कामयाबियों, दुनिया के तमाम उमूर, तमाम आराइश और चीजों का ख्याल रहता है, और आखिरत की और दीन की और अल्लाह के को राजी करने की जो तमाम काम है उनकी फिक्र नहीं है, तो फिर दूसरी कैटेगरी में हमारा जो है ना वो शुमार होता है, अल्लाह ताला बचाए। नीज अपने अयूब, अपने नुकसानात और मसाइब व अलाम को भी भूल जाते हैं, ऐसा भूल जाते हैं इस्लाह नफ्स और अजाला अयूब का ख्याल तक उनके दिलों में पैदा नहीं होता। जब चूंकि जब अल्लाह के दीन की तरफ जाना ही नहीं है, अल्लाह के कुरान से कोई ताल्लुक ही नहीं होता, तो फिर ऐब अपने जो अपने अंदर हमारी फ्लॉज हैं, जो हमारे अंदर नकायस हैं, या अपने ऐसे अहवाल, ऐसे हालात जो कि नहीं होने चाहिए एक मोमिन की जिंदगी में, उनका भी फिर जाहिर है रिमाइंडर नहीं मिलता। ये तो कुरान और दीन ही हमें याद दिलाता है ना कि हमने किन कामों को जारी रखना है और किन कामों से अपने आप को दूर करना है, किन चीजों में अपने आप को इन्वॉल्व करना है और किन चीजों से अपने आप को निकालना है। तो चूंकि जब दीन के साथ इन्वॉल्वमेंट नहीं है, जब अल्लाह के साथ उनका कोई लेना देना नहीं है, तो फिर अपने ऐबों से भी इंसान जो है वो बिल्कुल जो है वो उसको नजरअंदाज कर देता है और वो ऐब उसकी नजर से बिल्कुल फरामोश हो जाते हैं। नीज अपनी कल्बी अमराज, कल्बी आलाम को भी फरामोश कर जाते हैं और ऐसे भूल जाते हैं कि उनके इलाज का उन्हें ख्याल नहीं पैदा होता। अब आप देखिए कि कल्बी अमराज क्या है, मुनाफिकत कल्बी अमराज में से है, हसद, झूठ, फिर इसी तरह जो है किसी को नीचा दिखाना, किसी को जो है वो तकलीफ देना, ये तमाम चीजें, गीबत, ये तमाम जो यानी जो अखलाकी बीमारियां हैं, ये असल में कल्बी अमराज हैं। अब इंसान का ताल्लुक अगर अल्लाह के दीन से रहे तो उसको रियलाइजेशन होती रहती है, डायग्नोसिस होती रहती है साथ साथ कि मेरे अंदर क्या क्या प्रॉब्लम्स हैं, क्या क्या ऐसे अमराज हैं, ऐसी ऐसी डिजीजेज हैं मेरे अंदर कि जो नहीं होनी चाहिए, जिनको मुझे अब जिनका जिनको ट्रीट करना है, जिनका इलाज करना है, कैसे करना है, यानी ये पूरा एक प्रोसेस है ना डायग्नोसिस से फिर ट्रीटमेंट की तरफ। लेकिन अगर इंसान अल्लाह को भूल जाए और उसके बदले में फिर क्या होता है कि अपने आप को भी भूल जाता है, अपना भी उसको ख्याल नहीं रहता, तो ये तमाम चीजें उसकी जात का फिर हिस्सा बनते चली जाती हैं और वो इन चीजों में पुख्ता होता चला जाता, उसको रियलाइज भी नहीं होता, उसको महसूस भी नहीं होता कि ये तमाम चीजें, ये जो अखलाकी जो ऐब है या ये जो अमराज है, ये इंसान के अंदर नहीं होने चाहिए। ठीक है, और ऐसे अमराज के अजाले का ख्याल तक नहीं आता कि जो उनको हलाक कर देने वाले हैं और दाइमी मौत से उन्हें हमागोश कर देने वाले हैं और हमेशा के लिए खत्म करने वाले, यानी जब चूंकि मर्ज का की समझ नहीं है, तो फिर मर्ज का इलाज भी और दवा का तसव्वुर भी उनके अंदर नहीं होता। गुनाहों की ये उकूबत अवाम व खवास तमाम के लिए आम है, यानी वो कह रहे हैं कि ये इतनी कॉमन है कि इंसान अल्लाह को भूल जाता है और उसके नतीजे में अपने आप को भूल जाता है, अपनी इस्लाह भूल जाता है, अपने आप को दुरुस्त करना भूल जाता है, और फिर ये इस कदर आम है और बड़ी सख्त उकूबत है। और हकीकत ये है कि इससे बढ़कर उकूबत क्या हो सकती है, यानी इससे बड़ी और क्या सजा हो सकती है कि इंसान अपनी जान को भूल जाए, अपनी जान को हलाक कर दे और मसालेह नफ्स यानी अपनी जो जिस चीज के अंदर खैर है, जिन चीजों के अंदर उसका इलाज है, जिन चीजों के अंदर उसकी सआदत और फलाह है, कामयाबियां हैं, उनसे अपने आप को दूर करके ऐसे कामों में इन्वॉल्व रहे या ऐसी चीजों को अपनी फिक्र बनाकर रखे जिसका उसको ना दुनिया में फायदा है ना आखिरत में। ठीक है, आफत का जहूर कब, अब देखिए कि वो कहते हैं कि एक गौर करने वाला इन उमूर को सामने रखकर जब गौर करेगा तो वाजे हो जाएगा कि अल्लाह की अक्सर मखलूक अपनी जानों को भुला बैठी है, क्योंकि अल्लाह को भुलाया हुआ है तो अपने आप से भी गाफिल है, लेकिन इसका जहूर मरने के बाद ही होगा, यानी इंसानों को रियलाइज ही नहीं होता, पूरी पूरी जिंदगी गुजर जाती है, अल्लाह से दूर है, अल्लाह के दीन से दूर है, तो अपने आप को भी भुला कर बैठे हुए हैं, अपनी फलाह को भी भुला कर बैठे हुए हैं, और इसका पता भी नहीं चलता। पता कब चलेगा, कह रहे हैं यौम तगाबन यानी कयामत के दिन। इस दुनिया में जो कुछ सौदा लेन देन किया है और माद व आखिरत के लिए जो उसने तिजारत की है, इसका पूरा पूरा इल्म उनको वहां होगा, पूरी तरह वाजे हो जाएगा कि इस तिजारत में किस कदर खसारे और घाटे में रहे हैं, यानी उन्होंने जो दुनिया में अपने आप को
जिन कामों में लगाए रखा, जिन फिक्रों में लगाए रखा, जिन चीजों के अंदर वो मेहनतें करते रहे, आप सोचिए कि किस कदर ये खसारे वाली बात है और कितनी घाटे वाली बात है कि इंसान पूरी उम्मीदें लेकर जाएगा कि हमने तो इतने सारे काम किए हुए हैं और जब आखिरत में वहां पहुंचे तो उसके पास कुछ भी ना हो, उसकी कोई चीज भी उसके काम ना आए। हर इंसान इस दुनिया में अपनी आखिरत के लिए कुछ ना कुछ तिजारत करता है, लेकिन इस तिजारत की हकीकत वहां मालूम होगी। खसारा पाने वाले जिनका दुनिया में ये इतकाद था कि हम इतनी तिजारत से कामयाब हैं और तिजारत तो कसब से पूरा पूरा फायदा उठा रहे हैं, उन्हें उस दिन पता चलेगा कि उन्होंने फायदा नहीं उठाया, बल्कि आखिरत की लज्जतों, आखिरत की जो खुशियां हैं उनको दुनिया की लज्जतों के इवज फरोख्त कर दिया है। यानी इंसान इतना गाफिल हो जाता है दुनिया में जब अल्लाह के रास्ते से उसका ताल्लुक नहीं रहता, अल्लाह से ताल्लुक नहीं रहता, तो उसको चूंकि जब उसको पता ही नहीं चल रहा ना कि क्या चीज उसके लिए फायदेमंद है क्या नुकसानदेह है, तो अपने तई इंसान अपने अपने अकॉर्डिंग वही काम कर रहा होता है जिसको उसको फायदा मिलता है, उसको लगता है कि मुझे फायदा मिलेगा। लेकिन जब वो आखिरत में पहुंचेगा तो उसको पता चलेगा कि मैंने जो दुनिया की लज्जतें और दुनिया की आराम और आसाइशों को प्रेफर किया था उसके नतीजे में आखिरत की तमाम लज्जतें और आराम अब उसके पास नहीं है। आखिरत की लज्जतों और आखिरत के इनामात के मुकाबले में इन लोगों ने दुनिया की लज्जतों को तरजीह दी। ये बहुत अहम बात है इसको समझना कि जैसे मिसाल के तौर पर अब रोजे का हुक्म है, अल्लाह सुबहाना व तआला ने हमें रोजे जो फर्ज रोजे का हुक्म है, अब एक इंसान कहे कि मैं तो रोजा नहीं रख सकता, मैं तो अपने आप को भूखा नहीं रख सकता, मैं इस भूख को बर्दाश्त नहीं कर सकता, और रोजा छोड़ दे, फर्ज छोड़ दे। अब आप देखिए कि उसने किस चीज को प्रेफर किया है, दुनिया के खाने पीने को, दुनिया की लज्जत को। इसी तरह तमाम तर जो बुराइयां हैं या गुनाह हैं, आप देखिए वो दुनिया के थोड़े से मजे के लिए, थोड़ी सी लज्जत के लिए, थोड़े से यानी इंसान को थोड़ा सा वो एक फीलिंग खुशी की महसूस होती है और उसके बाद खत्म, सब कुछ खत्म, आखिरत में कुछ भी नहीं है। और सिर्फ इसी से मुस्तफीद होते रहे, यानी आखिरत के मुकाबले में उन्होंने दुनिया को प्रेफर किया। और ये क्यों किया? क्योंकि उनको लगा आज के उधार के बस दुनिया के नकद को मुकद्दम रखा, उनको लगा कि आखिरत तो जब होगी तो देखा जाएगा। आज जो कुछ है अभी है, ये जैसे आजकल के एड्स भी हैं कि जो कुछ है अभी है, दुनिया वही है जो तुम्हारे सामने है, जो है बस उसी को एंजॉय करो, ऐसा तो नहीं है। हकीकत में तो ये ऐसा नहीं है, आखिरत का जो उधार है वो ज्यादा अहम है। और लेकिन इंसान चूंकि शैतान के उस पंजे में होता है ना, शिकंजे में होता है, और शैतान उसको रियलाइज करवाता रहता है कि खैर है देख लेंगे, जो आने वाले टाइम में आएगा या आखिरत के हवाले से जो कुछ होगा देखी जाएगी, अभी जो कुछ है मेरे सामने ही है, जो मुझे चीजें अवेलेबल है, मैं उनसे अपनी जिंदगी को तो इंजॉय करूँ। ठीक है, इस किस्म के और इस ख्याल के लोगों का अमूमन मकबूला ये होता है कि दुनिया में जो हमेशा मिल रहा है वो नकद है, इस नकद को हम आखिरत के उधार के एवज कैसे फरोख्त करते हैं, ये ख्यालात होते हैं। और उसके साथ फिर वो कहते हैं कि ज़ौफ़े ईमान, शहवात, ख्वाहिशात की कुव्वत, फौरी नफे की मोहब्बत, जिन्स की दुनिया आलूदा जिंदगियों के असरात और उनकी नकलो तकलीद इनके साथ हो जाती है। यानी फिर जब इंसान इस चीज को सोचता है कि अभी जो कुछ है उसके पास या जो अभी उसकी उसको चीजें अवेलेबल हैं वो उनसे इंजॉय कर ले, उनसे फायदा उठा ले, बाद की बाद में देखी जाएगी। अक्सर आपने देखा होगा कि ये भी एक जहन में आता है कि अल्लाह तो माफ कर देने वाला है, अल्लाह से माफी मांग लेंगे या बाद में तोबा कर देंगे, अभी तो चले अब शादी है या खुशी का मौका है तो इस मौके पर जो है वो चले कोई बात नहीं, कुछ हिजाब या ये सारी चीजें साइड पे कर देते हैं, कोई मसला नहीं है ना। ये सारी चीजें हैं जो अल्लाह को भुला देने के नतीजे में इंसान जिसमें फंसता चला जाता है। अल्लाह ताला इन लोगों के बारे में फरमाते हैं उलाइकल्लज़ीना अश्तरौल हयात अद्दुनिया बिल आखिरा, यही लोग हैं जिन्होंने आखिरत की जिंदगी के बदले दुनिया की जिंदगी को प्रेफर किया और दुनिया की जिंदगी खरीदी। फला युखफ्फु अन्हुमुल अज़ाब, तो इनके ऊपर से अब अज़ाब को कम नहीं किया जाएगा, वला हुम युनसरून, और ना ही इनको मदद दी जाएगी। और इसी तरह अल्लाह ताला फरमाते हैं फमा रबिहत तिजारतुहुम, कि उनको इनके इस तिजारत ने, इस बिजनेस ने जो उन्होंने इस दुनिया में किया है उससे कोई फायदा नहीं दिया। यानी वो अपनी तरफ से तो बिजनेस कर रहे थे, अपनी तरफ से तो वो बड़े फायदे के काम कर रहे थे, लेकिन जब आखिरत में पहुंचेंगे तो पता चलेगा कि कितने घाटे में रहे हैं, वो मा कानू मुहतदीन, और ना ही ये रास्ता यानी आखिरत को भुला कर अल्लाह को भुला कर जीना ये एक सीधा रास्ता था। जब यौमुत तगाबुन होगा यानी यौमुत तगाबुन, कयामत के दिन का
नाम है, कयामत के बहुत सारे नाम जिक्र हुए हैं जिनमें से एक यौम तगाबन है और सूरत भी है सूरत तगाबन। तो जिस दिन यानी कयामत का दिन आएगा उस वक्त इनको अपनी तिजारत का खसारा मालूम होगा, उस दिन पता चलेगा कि हमने कितना अपना नुकसान कर दिया। अपनी तिजारतों में नफा उठाने वाले वो हैं जिन्होंने आखिरत के बाकी के बदले में दुनिया के फानी को आखिरत के नफसा नफसी के इवज दुनिया के नफसाइज के इवज दुनिया के खसाइस और रजाई को आखिरत के अजीमों बरतर सिले के इवज दुनिया की हकीक को फरोख्त कर दिया और कह दिया सारी दुनिया की हैसियत ही क्या है जो हम आखिरत में मिलने वाले हिस्से को इस हकीक के इवज दे डाले। यानी वो कहते हैं कि असल में फायदा उन लोगों को मिलेगा जिन्होंने आखिरत को तरजीह दी, जिन्होंने इस दुनिया को और उन दुनिया की असलियत को समझ लिया, उनको पता चल गया कि इस दुनिया का कोई भी यानी हकीकत नहीं है। ये दुनिया किसी की हुई है कभी क्या? हमसे पहले जो लोग थे कितनी मेहनतें करते रहे इस दुनिया में, क्या कुछ लेकर गए साथ? क्या कोई हिस्सा, जायदाद, मेहनत, डिग्रीज, करियर, मालो दौलत इसमें से कुछ साथ लेकर जा सकते हैं? आज तक कोई ऐसा हुआ है कि जो अपने साथ लेकर गया है अल्लाह के हुजूर जब पहुंचा है तो उस यानी फौत हुआ है तो ये सारी चीजें उसके साथ गई हैं? कोई भी नहीं। सबको इस सब कुछ यहाँ छोड़ कर जाना है, चाहे औलाद है, चाहे आप देखिए कमाए हुए और मेहनत करके इकट्ठे किए हुए सरमाए हैं, तमाम चीजें, चाहे करियर है, चाहे डिग्रीज है, हर एक चीज यहीं पर छूट जानी है। बंदा इस मुख्तसर जमाने में क्या पाता है, यानी इतना थोड़ा सा टाइम है लाइफ का, जो कुछ उसे हासिल होता है उसके आखिरत के मुकाबले में हैसियत ही क्या है? दुनिया की हैसियत एक ख्वाब से ज्यादा है ही नहीं। अल्लाह ताला फरमाते हैं वयौम यहशुरुहुम कअल्लम यलबसू इल्ला साअतन मिनन नहार, कि जिस दिन अल्लाह लोगों को अपने हुजूर इकट्ठा करेगा तो उनको याद ये तारुफुन बैनहुम, वो एक दूसरे से तारुफ जब करेंगे तो उनको महसूस होगा कि हम दुनिया में साअतम मिनन नहार एक घड़ी रहे हैं सिर्फ, यानी कुछ हिस्सा दिन का, पूरा दिन भी दुनिया में नहीं रखे हैं। कद खसिर अल्लजीन कज़बू बिलिक़ा इल्लाही वमा कानू मुहतदीन, ये वो लोग हैं जिन्होंने अल्लाह से मुलाकात को झुटलाया और आज वो नुकसान में है, आज वो घाटे में है। इसी तरह अल्लाह ताला फरमाते सूरह नाज़िआत की आयत है यस अलूनक अन साआति अय्याना मुरसाहा, लोग आपसे आके पूछते हैं अच्छा बताइए कयामत कब होगी, फीमा अंत मिन ज़िक्राहा, आप इनसे पूछिए कि तुम्हारी तैयारी कितनी है, कितनी तैयारी करके रखी हुई है, इला रब्बिका मुंतहाहा, अपने रब की तरफ ही तुम जाने वाले, उसी की तरफ तुम्हारा आखिर है, इन्नमा अंत मुंज़िरु मन यख्शाहा, आप तो सिर्फ अलर्ट करने वाले हैं। अंबिया का क्या काम था? अलर्ट करना। कुरआन का और कुरआन से जुड़े तमाम लोगों का भी यही काम है, सिर्फ और सिर्फ अलर्ट करना उसको, मन में यख्शाहा जो सही मानो में अल्लाह से डर जाए, कअन्नहुम यौम यरौनहा लम यलबसू इल्ला अशियतन औ दुहाहा, जिस दिन ये इस कयामत को जिसके बारे में ये इतना सोचते हैं और बोलते हैं कि आनी होती तो अब तक आ जाती, या जिसको जिसके बारे में इनको लगता है कि शायद ये बहुत दूर का मामला है, जिस दिन ये उस कयामत को देख लेंगे इनको ये लगेगा कि हम दुनिया में एक दोपहर, आशिया कहते हैं दोपहर का कुछ हिस्सा, औ दुहाहा यानी कुछ लम्हा, या दुनिया में दोपहर का कुछ हिस्सा हम रह कर आए, ये हालात होंगे हमारे। जितनी लंबी जिंदगी जी लें, जितनी बड़ी जिंदगी जी लें, आखिर तो अल्लाह के पास ही जाना है ना, और फिर इंसान को वहां जाके महसूस होगा कि मैं तो दुनिया में कुछ बहुत ही टाइम थोड़ा गुजार के आया हूँ, मेरा तो बहुत थोड़ा टाइम था, और उस थोड़े टाइम पर भी फिर इंसान को ये रिग्रेशन होगा, ये उसको पछतावे होंगे कि काश मैं उस थोड़े टाइम में अपने अल्लाह को याद कर लेता, काश मैं अपने अल्लाह को ना भुलाता। कयामत के दिन दुनिया की हकीकत और असल हकीकत मालूम होगी, उस दिन मालूम होगा कि दुनिया में ठहरने की मुद्दत कितनी मुख्तसर है और उसका असल घर दुनिया में नहीं बल्कि आखिरत है जहां उन्हें हमेशा रहना है, यही उनका बाकी रहने वाला और दायमी मकान है। उस दिन लोगों को अपने खसारे का पता चलेगा, उस दिन पता चलेगा कि दारुल फना के मुकाबले में उन्होंने दारुल बका को किस कदर नुकसान पहुंचाया है, यानी दारुल फना यानी दुनिया जिसने खत्म हो जाना है, और दारुल बका कौन सी है? आखिरत जिसने हमेशा रहना है। तो आप देखिए कि कितनी बेवकूफी है कि एक इंसान जो है उसको पता हो कि मैंने मिसाल के तौर पर हम किसी सफर में हैं और किसी जगह पर हमने बहुत थोड़ा टाइम रहना है, एक दिन रहना है,
तो हम उस जगह को संवारते चले जाएं, सजाते चले जाएं, सामान इकट्ठा करते चले जाएं, तो आप देखिए लोग हमें अकलमंद तो नहीं कहेंगे ना, क्योंकि सबको पता होगा कि भाई इन्होंने तो चले जाना है, इन्होंने तो बस थोड़ा ही देर यहाँ पर रहना है। आप देखिए कि यही हम अपनी दुनिया के साथ और आखिरत के साथ कर रहे हैं। इस दुनिया को जिसके बारे में हम सबको पता है कि हमने यहाँ से वापस जाना है और खाली हाथ जाना है, लेकर कुछ भी नहीं जाना, उसके मुकाबले में आखिरत जो हमारा सब कुछ है, जहाँ हमने हमेशा रहना है, जो यानी एंडलेस हमारी लाइफ है जहाँ पर, तो आप देखिए मेहनतें किसके लिए ज्यादा होनी चाहिए, किसकी फिक्र ज्यादा होनी चाहिए, किसके लिए ज्यादा सोचना चाहिए, फिर दारुल बका के लिए ना। लेकिन ये हमारी हमाकत है, ये शैतान की कामयाबी है कि वो हमें आखिरत को भुला देता है, हमें दुनिया की फिक्र में, जिस दुनिया ने खत्म हो जाना है उसके फिक्र में उलझाए रखता है। दुनिया में हर इंसान कुछ बेचता है और कुछ खरीदता है, रोजाना सुबह होते ही अपनी जान को बेचता है। अब या तो वो अपनी जान को अजाब से आजाद कर देता है या अजाब खरीदता है। ये बड़ी प्यारी बात इमाम इब्न कय्यिम मुझे और आपको समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि हर रोज हम अपना सौदा करते हैं, या तो हम अपने आप को अजाब खरीद कर ले दे देते हैं, कैसे, यानी अल्लाह को भूल कर, या फिर हम अपने आप को अजाब से आजाद करा लेते हैं अल्लाह को याद रख के। क्योंकि अगर उसी दिन में हमें अल्लाह के हुजूर हाजिर होना हो तो हम फिर अजाब से आजाद होंगे। जैसे अल्लाह सुबहाना व तआला फरमाते हैं सूरह तौबा में, इन अल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीना अनफुसहुम व अमवालहुम बिअन्न लहुमुल जन्ना, कि अल्लाह ने ईमान वालों से उनकी जानें और उनके माल खरीद लिए हैं, और उसके बदले में उनको क्या दिया है, जन्नत। युकातिलून फी सबीलिल्लाह, वो अल्लाह के रास्ते में कताल करते हैं, वो फयक्तुलून व युक्तलून, और वो मतलब शहीद, या वो मार देते हैं यानी गाजी हो जाते हैं, ये शहीद हो जाते हैं। वादन अलैहि हक्कन फित तौराती वल इंजील वल कुरान, और इस पर इनसे सच्चा वादा किया गया है तौरात में भी, इंजील में भी और कुरान में भी। वमन औफा बिअहदिही मिन अल्लाह, कि जिसने भी अपने अहद को अल्लाह के साथ निभाया, यानी जो अल्लाह के साथ अहद किए हैं हमने, ईमान का अहद, बंदगी का अहद, जिसने भी इस अहद को पूरा किया, फस्तबशीरू बिबैइकुम अल्लज़ी बायअतुम बिह, तो उनको फिर खुशी की खबर सुनाओ कि तुमने बहुत फायदे का सौदा किया है। जिसने भी अपने अहद निभाए इस जिंदगी में, वज़ालिका हुवल फौज़ुल मुबीन, यही वो कामयाबी है जो कि वाज़ेह कामयाबी, यही दुनिया और आखिरत की फलाह है, यही दुनिया और आखिरत की सआदत है कि अल्लाह से किए हुए अपने अहदों को पूरा करना और उसके बदले में दुनिया और आखिरत दोनों की कामयाबियां ले लेना। ठीक है, यानी ये असल में अल्लाह याद करवा रहे हैं इस आयत में कि ये तिजारत करो, ये वाला बिजनेस करो कि अपने आप को अल्लाह के सामने यानी सरेंडर कर दो, अपनी मर्जियों को, अपनी डिजायर्स को, अपनी ख्वाहिशात को अल्लाह की मर्जी के सामने, अल्लाह के ऑर्डर्स के सामने उसको झुका लेना, ये असल में कामयाबी है। जैसे सूरतुस सफ में अल्लाह जी फरमाते हैं, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, हल अदुल्लुकुम अला तिजारतिन तुजीकुम मिन अज़ाबिन अलीम, क्या मैं तुम्हें एक ऐसी तिजारत का नाम बताऊं जिससे तुम दुनिया में भी और आखिरत में भी दर्दनाक अज़ाब से बचा लिए जाओगे, ऐसा बिजनेस तुम्हें बताऊं जिससे तुम्हें फायदा ही फायदा होगा। तुमिनून बिल्लाह, वो ये है कि अल्लाह की बात मान लो, अल्लाह पर ईमान रखो, व रसूली ही और उसके रसूलों पर, व तुजाहिदू नफी सबीलिल्लाही और अल्लाह के रास्ते में कोशिशें करते रहो, जिहाद करते रहो, बे अम्वालिकुम व अनफुसिकुम, अपने मालों के साथ और अपनी जानों के साथ, वालिकुम खैरुल्लकुम, ये है वो फायदे की तिजारत, सबसे बड़ा फायदा ये है, सबसे बेनिफिशियल आपका बिजनेस, इनकुंतुम तालमून, अगर तुम इस पर गौर करो, अगर तुम्हें इल्म हो कि असल में तुम्हारा फायदा इससे है। मकसद ये है कि मासी और गुनाह इस नफा बख्श तिजारत से बंदे को गाफिल और बेखबर कर देते हैं। अल्लाह अकबर, यानी इंसान जब गुनाहों में पड़ता है तो उसको महसूस ही नहीं होता कि वो किस तरह के कामों में इन्वॉल्व हो गया है और वो कितनी बड़ी, जो आप देखिए कि घाटे की कमाई कर रहा है और खसारे के सौदे कर रहा है और अपने आप को नफा बख्श तिजारत से उसने महरूम कर दिया है, ये है सरासर खसारा। गौर करें कि ये कितनी बड़ी सजा है। वल्लाहुल मुस्तआन, और अल्लाह ही से हम मदद तलब करते हैं, इस चीज पर अल्लाह हमारी मदद फरमाए। अगला असर बता रहे हैं गुनाहों का इंसान की जिंदगी पर, कि गुनाहों से हाल और मुस्तकबिल की नेमतें जायल हो जाती हैं।
गुनाहों का की एक सजा ये भी है कि इससे हाजिर और मौजूद इनामाते इलाहिया जायल हो जाते हैं। एक चीज दी गई इंसान को, कोई एबिलिटी दी गई, कोई स्किल दी गई, कोई नेमत दी गई, ठीक है। नेमतें अब मुख्तलिफ आप देखिए सूरतों में होती हैं, कई दफा किसी महारत की सूरत में होती हैं, कई दफा चैन और सुकून की सूरत में होती हैं, अमन, ठीक है, कई दफा आपकी अपने रिश्तों से मोहब्बत की सूरतों में होती हैं, आपके अपने जो करीबी रिश्ते हैं, ठीक है, जैसे मियाँ बीवी का रिश्ता है, या अपने वालदैन के साथ, बहन भाइयों के साथ, यही है ना करीबी रिश्ते, औलाद के साथ, इनमें सुकून, इनमें आंखों की ठंडक, इनमें यानी खुशी, ये भी अल्लाह की नेमत है, ठीक है। इसी तरह बरकत, मुख्तलिफ तरह की बरकत आपके कामों में, आपके रिस्क में। तो कह रहे हैं कि गुनाहों की एक बड़ी सजा ये है कि इंसान उससे उसके उन इनामात को छीन लिया जाता है, और हाजिर और मौजूद के जायल हो जाने के बाद मुस्तकबिल में मिलने वाली नेमतों से भी इंसान महरूम हो जाता है। यानी उसके लिए अल्लाह ने जो मजीद नेमतें लिख छोड़ी थी, मजीद नेमतें उसके लिए जो लिखी हुई थी, गुनाहों की वजह से होता ये है, क्योंकि अल्लाह ताला की फेवरेट लिस्ट से तो हम निकल जाते हैं ना, गुड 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 बुक से। जाहिर है जब अल्लाह को भूल गए तो अल्लाह ने भी हमें बुला दिया, तो अब तमाम वो नेमतें जो मुझे और आपको मिली हैं या मिलनी थी वो खत्म हो गई। आइंदा मिलने वाली नेमतें इसलिए मनकता हो जाती हैं कि मौजूदा हाजिर नेमतें इलाही की हिफाजत करने के लिए और गैर मौजूद गैर हाजिर नेमतों को हासिल करने के लिए इताअत से बेहतर कोई चीज नहीं। तो जब इताअत इलाही नहीं है, अल्लाह की बात नहीं मान रहे हम अपनी जिंदगी में, अपने जीने मरने में, ठीक है, अपनी अपनी जिंदगी के तमाम तर पहलुओं में, सिर्फ नमाज रोजे में नहीं, सिर्फ इबादात में नहीं, तमाम तर अपनी जिंदगी के पहलुओं में अगर हम इताअत नहीं कर रहे अल्लाह की बात को मान नहीं रहे, तो फिर मौजूदा भी और आने वाली भी तमाम नेमतें खत्म हो जाती हैं। जो सेहत भी एक नेमत है, सेहत, फिर इसी तरह दिमाग का सुकून, फिर इसी तरह यानी जो भी आपको लगता है कि आपके पास एक यानी एक्सेप्शनल है, वो तमाम चीजें अल्लाह की तरफ से नेमत है, क्योंकि अल्लाह की चीजें अल्लाह की इताअत से ही हासिल हो सकती हैं। आप देखिए ये बिल्कुल ऐसे ही है कि कोई बहुत बड़ा बादशाह हो और हमें पता हो कि इस बादशाह के पास हमारी तमाम तर जो है ना वो जो हमें चीजें चाहिए वो उसके पास है, तो ऐसा हो सकता है कि हम बादशाह की बात ना माने, उसकी इताअत ना करें, उसकी बताए हुए काम ना करें, और वो फिर भी हम उस बादशाह से उम्मीद रखें कि वो हमें हमारे मतलब की चीजें दे देगा। बहुत मुश्किल है ना, नहीं दे सकते। तो आप देखिए दुनिया में जिनसे हमारा जरा सा भी फायदा इन्वॉल्व होता है, जिन लोगों के हवाले से हमें लगता है कि इनसे हमें थोड़ा सा भी फायदा मिल सकता है, हम उनके लिए कितना एहतमाम करते हैं, कितनी इताअत करते हैं, कितना उनको खुश करने की, उनकी दिलजोई की कोशिश करते हैं, उनको नाराज करने से बचते हैं कि कहीं हमारे जो काम है वो रुक ना जाए। मिसाल के तौर पर अगर आपके बॉस हैं और आपको पता है कि आपकी प्रमोशन, आपकी तमाम चीजें इन्हीं से जुड़ी हुई है, तो इंसान आप देखिए कितना एफिशिएंट होता है, कितना अलर्ट रहता है, उनकी जो है वो इनकार करने से, किसी भी बात से बचता है, ठीक है, क्योंकि उसको पता होता है कि मेरा तो फायदा इसी से जुड़ा है। सिमिलरली बिल्कुल इसी तरह आप देखिए जब अल्लाह सुबहाना व तआला को नाराज कर रहे हैं, तो आप देखिए कि जो फवायद हासिल के वो भी छूटते चले जाते हैं, और जो आने वाले टाइम में मिलने थे वो भी खत्म हो जाते हैं। अल्लाह अकबर। और हम ये कहते हैं कि हम पर जादू हो गया, या हम पर किसी ने बंदिश कर दी, या हमें किसी ने हमारी जो है ना वो जॉब रोक ली है, या हमारी चीजें रोक ली है, ये ऐसे में इताअत की कमी है हमारी। अल्लाह हमें हिदायत दे, और जब इताअत की जगह मासी का इर्तिकाब किया जाए, तो वो नेमतें जो इताअत से मिलती हैं उनसे बंदा महरूम हो जाता है। अल्लाह ताला ने हर चीज के लिए कुछ असबाब बनाए हैं जिनके जरिए वो चीज हासिल होती है, और कुछ आफतें पैदा की हैं जिनसे वो फना हो जाती है, यानी कुछ ऐसे नेकियां हैं जिनके थ्रू हम जो है वो कुछ रहमतें और नेमतें हासिल कर सकते हैं। इसी तरह ऐसे कुछ गुनाह हैं जिनकी वजह से आने वाली या मौजूदा नेमतें खत्म हो जाती हैं। इनामाते इलाहिया को जल्ब यानी खत्म करने का सबब, सॉरी, इनामाते इलाहिया को जल्ब का मतलब अट्रैक्ट, यानी उनको अपनी तरफ खींचने का जो सबब है वो अल्लाह की इताअत है, और फना करने और रोकने वाली आफत मासियत और गुनाह है, ठीक है। यानी कैसे आप अल्लाह के इनामात को अट्रैक्ट कर सकते हैं, कैसे उनको अपनी तरफ कशिश कर सकते हैं, कैसे आप अपनी तरफ जल्दी जल्दी, हम सारे ये चाहते हैं ना कि जो हमारे लिए खैर लिखे हम तक पहुंच जाए, जल्दी जल्दी पहुंच जाए, तो उसके लिए फिर ये है कि इताअत ज्यादा करनी होगी, ज्यादा नेकियां करनी होगी, अल्लाह को राजी रखना होगा। और उसके मुकाबले में जब हम अल्लाह को नाराज कर देते हैं, जब अल्लाह से दूर हो जाते हैं, तो फिर
तमाम तर जो हमारी खैर है, तमाम तर जो हमें फायदे मिलने हैं, तमाम तर रहमतें नेकियां जो भी चीज मिलनी है वो खत्म हो गई, दूर हो गई। जब अल्लाह अपने किसी बंदे के लिए अपने इनामात की हिफाजत करना चाहता है तो इसे इल्का फरमाता है कि वो इसकी पूरी पूरी इताअत करे, और जब किसी से अपने इनामात छीन लेना चाहता है तो इसे जलील करना चाहता है तो इसे इस बात में लगा देता है कि वो अल्लाह की नेमतों को अल्लाह की नाफरमानी और गुनाहों में सर्फ कर दे। अल्लाह, यानी इताअत भी अल्लाह के हुक्म से ही होगी। इसीलिए इसकी दुआ आप देखिए कौन सी दुआ है जो हम हर रकात में इताअत की मांगते हैं, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, कि ए अल्लाह हमें अपनी इताअत के रास्ते पे लगा। सिरातल मुस्तकीम क्या है? वो रास्ता जो अल्लाह की इताअत का रास्ता है। अल्लाह ताला ने एहतमाम से देखिए हमारी जिंदगियों में शामिल कर दिया कि पता नहीं हम कॉन्शियसली तो शायद मांगते इस चीज को या ना मांगते, लेकिन अनइंटेंशनली हम हर रकात में सूरह फातिहा जब पढ़ रहे हैं तो हम अल्लाह की इताअत मांग रहे हैं, अल्लाह से उसका वो रास्ता मांग रहे हैं, सिरातल्लज़ीना अनअमत अलैहिम, उन लोगों का रास्ता जिन पर अल्लाह के इनाम हुए, गैरिल मग़दूबी अलैहिम वलद्दालीन, ना कि उन लोगों का रास्ता है। अल्लाह हमें उन लोगों के रास्ते से बचा ले जिन पर तेरा गजब नाजिल हुआ, जिनके ऊपर तूने गुस्सा किया और उनको फिर खैर से महरूम कर दिया, जिनके ऊपर तेरा गजब नाजिल हुआ और उनकी नेमतें और तमाम तर खैर उनसे खत्म हो गई। ये कितनी अहम दुआ है, इसकी अहमियत का अंदाजा हम यहाँ से लगा सकते हैं कि हमारे हर रकात में अल्लाह ने मुझे और आपको ये फर्ज कर दिया कि मैंने ये आपने दुआ मांगनी है, लेकिन चूंकि हमारी इंटेंशन नहीं होती, हम उसको रियलाइज करके उसको महसूस करके उस दुआ को नहीं मांग रहे होते, तो उसका रिजल्ट ये है कि फिर उसका असर भी उस तरह से मेरी और आपकी जिंदगी में नहीं आता। तो अब हमने करना ये है, करने का जो काम है कि जिस वक्त भी आप नमाज पढ़ रहे हैं, सूरह फातिहा पढ़ रहे हैं, जब जब भी इहदिनस सिरातल मुस्तकीम के साथ ही अलर्ट हो जाएं और अपने आप को दिल के अंदर नियत कर लें कि अल्लाह मैं आपसे आपकी इताअत वाला रास्ता मांग रही हूँ, वो रास्ता कि जिस पे चलकर मुझे तेरी नियामतें हासिल हों, तेरी रजामंदियां हासिल हों, ना कि वो रास्ता कि जिस पे चलकर मैं तुझे नाराज कर दूं और अगर तू नाराज हो गया तो मेरा तो कुछ भी नहीं रहेगा, फिर मैं कहाँ जाऊंगी, फिर हम कहाँ जाएंगे अगर अल्लाह ना रहे रहे हमारा तो हमारा कौन है? आप देखिए ये कुछ अजीब बात है कि लोग गुनाहों का अंजाम अपनी आंखों से देखते हैं, अपने और दूसरों के हालात उनकी निगाहों के सामने होते हैं, और गुनाहों की पादाश में जिन लोगों से इनामात इलाहिया सल्ब कर लिए गए उनके हालात पढ़ते और सुनाते हैं, फिर भी मासियत के इर्तकाब से बाज नहीं आते। गोया ये समझ रहे होते हैं कि अल्लाह का ये मामला दूसरों के साथ है, इनके साथ तो नहीं, ये तो इससे मुस्तस्ना है ना। हमारी बातें आप देखिए कि जब ये सारी चीजें हम पढ़ते हैं या रियलाइज करते हैं या अपनी जिंदगी में इताअत की कमी महसूस हो रही होती है तो हमें लगता है नहीं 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 ये अल्लाह ताला को हमारी इबादतों की क्या जरूरत है, अल्लाह को हमारी इताअत की क्या जरूरत है, अल्लाह ताला तो इन सारी चीजों से बेनियाज है, वो तो हमें फिर भी नवाजता ही चला जाएगा। ये है शैतान के धोखे जो मुझे और आपको शैतान देता है, और अल्लाह के उस अमूमी कायदे से खसूसी तौर पर अलहदा कर दिए जाते हैं। ये तो दूसरी मखलूक के लिए सजा है, इनके लिए नहीं। यानी ये जो चीज है ना कि ये तो बाकियों के लिए है सजा, या ये बाकियों के लिए होगा कि अगर कोई नेकिया नहीं कर रहा या अल्लाह की इताअत नहीं कर रहा, अल्लाह की बात नहीं मान रहा, अल्लाह ताला को नाराज कर रहा है, तो यानी ये बाकियों के लिए है, हमारे साथ तो कुछ भी नहीं होगा। तो आप देखिए कि कैसे फिर हम एक के बाद एक, एक के बाद एक गुनाहों में धंसते चले जाते हैं। हर वो चीज जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया उसके खिलाफ जब चल रहे हैं हम तो वो गुनाह है, हर वो काम जिससे अल्लाह ने रोका है और मैं और आप उसको करते चले जा रहे हैं, बेशक बड़ी अच्छी नीयत से कर रहे हैं, बेशक उससे किसी का कोई नुकसान नहीं हो रहा, बस शौक है तो हम कर रहे हैं, लेकिन अगर वो अल्लाह के हुक्म के खिलाफ है तो वो इताअत के ऑपोजिट है, और उसके साथ फिर ये तमाम तर नुकसानात जुड़े हुए हैं जो हमने आज पढ़े हैं। ठीक है, यानी अल्लाह को भूल जाना, सबसे पहले जब हम इताअत नहीं करते तो इसका मतलब ये है कि हमने अल्लाह को भुला दिया है, हमारे नजदीक अल्लाह की अहमियत नहीं है, नाउजु बिल्ला। इसीलिए हम अल्लाह की बताई हुई बात पर अमल करना जरूरी नहीं समझते, हम इस चीज को महसूस नहीं करते कि अल्लाह ताला ने जो कहा है क्या मैं उस तरह से अपनी जिंदगी गुजार रही हूँ या नहीं, तो इसका क्या मतलब है कि अल्लाह अहम नहीं है मेरे लिए, नाउजु बिल्ला। तो फिर क्या हुआ कि मैं अल्लाह को भूल गई तो उसके नतीजे में अल्लाह माफ फरमाए कि अल्लाह भी हमें भूल जाता है, और उस भुलाने के नतीजे में हम अपने आप को नुकसान दे रहे होते हैं।
हम अपने आप को भूल जाते हैं, हम अपने फायदे से जो है वो दूर हो जाते हैं, हम उन तमाम कामों से आहिस्ता आहिस्ता दूर होते चले जाते हैं कि जिसमें मेरा फायदा है और वो फायदा दुनिया और आखिरत दोनों का है। हम सिर्फ इस दुनिया को फिर बनाने के और इस दुनिया को संवारने के चक्करों में लग जाते हैं, हालांकि हम ये जो पढ़ के आए हैं कि नेमतें, कामयाबियां, प्रमोशंस, खैर, बरकात, ये सब किसके साथ जुड़ी हुई? अल्लाह के साथ और अल्लाह की इताअत के साथ। बताओ, दुनिया में इससे बढ़कर भी कोई जहालत हो सकती है? और अपनी जान पर इससे बढ़कर भी कोई जुल्म हो सकता है कि इंसान अपने हाथों से अपने लिए तबाही लेकर आए, अपने हाथों से अपनी जान को, अपने आप को उस हालत में ले जाए कि वो अल्लाह उससे नाराज हो गया और अल्लाह ने उसको भुला दिया और उसकी तमाम कामयाबियां उससे दूर हो गई। फल हुक्मु लिल्लाहिल अलीयुल कबीर, अल्लाह ही का हुक्म है, अल्लाह ही की तमाम तर बादशाही है, हकूमत अल्लाह की है, फैसले अल्लाह के हैं, जो बहुत बड़ी शान वाला है। अल्लाह ताला इन चीजों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और अल्लाह हमें अपनी इताअत के रास्ते पर चलाए, हमें अपने उस रास्ते पर चलाए जिसपे चलकर हमें दुनिया और आखिरत की कामयाबियां अता हो, जिसपे चलकर हमें दुनिया और आखिरत के फायदे मिले, ना कि हम अल्लाह की नाफरमानी करके उसकी तरफ से जो बरकात मुझे और आपको मिलनी है उससे महरूम हो जाए।